अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो जनाब, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कमाल की मज़ेदार सी रेसिपी आज आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि है चिकन आलू शोरबे की रेसिपी। तो जनाब, चिकन कढ़ाई एक तरफ और ये जो आलू गोश्त की रेसिपी होती है ना, ये हर घर में एक हफ्ते में दो नहीं तो एक बार तो लाजमी बनती है। तो ये हर किसी का बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है। तो आज सोचा आज आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर की जाए। तो सबसे पहले ऑयल ले लेंगे और ऑयल में मैंने डाला है चॉप्ड अनियन। ठीक है, मैंने प्याज को चॉप कर लिया था, तकरीबन 2 से 3 बड़े प्याज लिए थे। और इसमें ग्रेवी जो होती है वो थोड़ी गाढ़ी सी अच्छी लगती है। आप पतला शोरबा भी बना सकते हैं, बहुत मज़ेदार वो भी लगता है। तो इसकी ग्रेवी तैयार करने के लिए हमने प्याज चाहिए होंगे और प्याज को मैंने चॉप कर लिया है। ठीक है, अब डालेंगे कुछ साबित खड़े मसाले, जिसमें मैंने एक तेज़पात डाला है, 2 से 3 हरी इलायची डाली है, 1 से 1.5 टुकड़े जो हैं वो मैंने दालचीनी की डाला है, हाफ़ चम्मच डाल दिया है मैंने काले मिर्चें, साबित काले मिर्च, 3 लौंग डाल दी है। ठीक है, एक बड़ी इलायची चली जाएगी और इन सभी चीज़ों को डालकर हमने अच्छे से प्याज के साथ फ्राई करना है। ठीक है, साबित गरम मसाले का एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट डेवलप होगा यहाँ पर प्याज के साथ। जब प्याज हमारे अच्छे से लाइट ब्राउन हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हमने इनको डार्क ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन जैसे ही होंगे हमने इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन डाल के हमने इसकी जमकर यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से भुनाई करनी है। ठीक है, बाज़ लोगों की ये शिकायत होती है कि उनके प्याज जो हैं वो ऊपर तैर रहे होते हैं, टमाटर नहीं गलते, हरी मिर्चें डालें तो हरी मिर्चें नहीं डिज़ोल्व होती। तो इन सब मसाइल का हल इस रेसिपी के अंदर है। आपने इसको पूरा एंड तक देखना है और जहाँ कहीं आपको लगता है कि यहाँ पर आपकी रेसिपी ख़राब हो जाती है तो आपने इसको अच्छे से नोट डाउन करना है और आपकी चिकन आलू शोरबे की रेसिपी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगी। मैं आपको इसकी गारंटी देती हूँ। आपने रेसिपी को उसी तरह फॉलो करना है और एंड तक देखना है। तो जनाब, आप इसका कलर देखें, चेंज हो चुका है चिकन का। और हमने ये सारा काम जो है हाई फ्लेम पे करना है, मीडियम टू हाई फ्लेम पर, लो फ्लेम पे नहीं करेंगे। लो पे करेंगे तो चिकन जो है पानी छोड़ देगा अच्छा खासा और इसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हमने डाल देना है लहसुन अदरक का पेस्ट, तकरीबन 2 से 3 चम्मच मैंने डाल दिए हैं, क्योंकि चिकन मेरे पास 1 सवा किलो के करीब है, तो उसी हिसाब से मैं ग्रेवी तैयार कर रही हूँ। तो आपने अपने चिकन की क्वांटिटी के हिसाब से डाल लेना है। अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे ताकि चिकन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और इस स्टेज पर बहुत ही मज़ेदार हरी मिर्चें जो हैं वो 3 से 4 मैंने कट कर ली हैं, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो हरी मिर्चें डालने के बाद जो टेस्ट बनता है ना चिकन में, वो बहुत कमाल का होता है, बहुत मज़ेदार। इस वक्त हरी मिर्चों की खुशबू आ रही है। ठीक है, हरी मिर्चों को अच्छे से भून लेंगे। अब डाल देंगे यहाँ पर टमाटर। ठीक है, टमाटर डाल देंगे, 2 से 3 टमाटर लेंगे, इनको अच्छा से रफली चॉप काट कर हम डाल देंगे और इसकी करेंगे फिर से भुनाई। ठीक है, अब इन सभी चीज़ों को हमने कोई भी ड्राइड मसाला नहीं डाला, अभी नमक भी नहीं डाला। हमने अच्छे से इसकी भुनाई करनी है कि टमाटर जो है वो हल्के से सॉफ्ट हो जाएं। ठीक है, अब आपने मुझे ज़रूर बताना है कि आप किन किन लोगों को जो है वो आलू गोश्त और या फिर चिकन आलू शोरबा किन किन लोगों को पसंद है। मेरा तो बहुत ज़्यादा फेवरेट है और मैं उसको बहुत शौक़ से बनाती हूँ और खाती हूँ। तो अब डालेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले मैं यहाँ डालूँगी 1 चम्मच भरकर नमक का। ठीक है, साथ ही मैं डाल दूँगी लाल मिर्चों का पाउडर और साथ ही मैं डाल दूँगी यहाँ पर हाफ़ चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, साथ ही मैं डालूँगी खुश्क धनिया पाउडर तकरीबन 1 चम्मच भरकर। इसके साथ मैंने डाल दिया है ज़ीरे का पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को, सभी मसालों को डालकर करेंगे बहुत ही अच्छे से इसकी भुनाई। ठीक है, अब मसालों के साथ इसकी भुनाई करेंगे तो बहुत मज़े का चिकन हमारा बन जाएगा। आप देख सकते हैं इसकी लुक। तो यहाँ पर जो टेस्ट बनेगा ना मसालों का, हमने इसकी अच्छी से भुनाई करनी है। सारे मसाले, सारी चीज़ें, टमाटर हमारे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। अब आप देखें, कहीं भी आपको टमाटर नज़र नहीं आ रहा, कहीं भी आपको प्याज नज़र नहीं आ रहा अभी। हालांकि अभी यहाँ पे हमारा चिकन सालन जो है वो रेडी नहीं हुआ। तो बस इसको कुछ इस तरह से स्टेप हैं इसके कि आप जब इसको इस तरह से स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे तो आपका बिल्कुल परफेक्ट चिकन आलू शोरबा बनेगा। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन 1 गिलास पानी डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इतना पानी डालेंगे कि चिकन हमारा अच्छे से गल जाए, टेंडर हो जाए। और इसको हमने पकने के लिए छोड़ देना है। 10 से 12 मिनट में चिकन हमारा बहुत मज़ेदार सा चिकन गल जाएगा। फिर मैंने यहाँ पर एक हाफ़ कप के करीब और पानी डाल दिया है ताकि चिकन अच्छे से गल जाए।
ठीक है, अब इस स्टेज पर मैं इसको कवर कर दूंगी और पकने के लिए छोड़ देंगे। ठीक है, 10 से 12 मिनट के लिए। 10 से 12 मिनट बाद चेक कर लेते हैं। तो जनाब 10 से 12 मिनट बाद चेक करेंगे तो चिकन की ये कंडीशन है। ठीक है, अब आप इसको देखें कि चिकन का पानी जो है वो हाफ ख़त्म हो चुका है, खुश्क हो चुका है। चिकन ने जो है वो हड्डियों को छोड़ दिया है। इट मीन्स कि चिकन हमारा गल चुका है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे डालूँगी मज़ेदार से आलू। 4 से 5 मैंने आलू लिए थे, इनको इस तरह से मैंने डाइस में कट कर लिया है। ठीक है, अब आलूओं के साथ जब हमने चिकन को मिक्स करना है तो ज़रा हल्के हाथों से करेंगे ताकि चिकन हमारे अब टूट ना जाए। ठीक है, हल्के हाथों से आलूओं के साथ मिक्स कर देंगे और इसको फिर से कवर कर देंगे। 5 से 7 मिनट में आलू हमारे बहुत अच्छे से गल जाएंगे। उसके बाद चेक कर लेंगे कि आलूओं की क्या कंडीशन है। तो आलू कुछ इस की सूरत हाल कुछ ये है कि आलू हमारे अच्छे से टेंडर होने वाले हैं। तकरीबन 80% हमारे आलू जो हैं वो गल चुके हैं। अब हमने इसकी करनी है फिर से आलूओं के साथ भुनाई। ठीक है, मसाला हम जो थोड़ा बहुत पानी रह गया है उसको हमने खुश कर लेना है। खुश करने के बाद जब आपको लगे कि मसाला आपका जो है वो हाफ़ डन हो चुका है तो आपने इसमें डाल देनी है 1 प्याली भर कर दही। अच्छे से फेंट लेंगे और दही डाल देंगे। यहाँ पर फ्लेम को थोड़ा सा लो कर लेंगे ताकि दही जो है वो हमारी फट ना जाए। और साथ ही मैं डाल दूँगी 1 चम्मच गरम मसाला। ठीक है, अब गरम मसाला और दही के साथ हमने बहुत मज़े से इसकी भुनाई करनी है। और मैं बताऊँ आपको इस वक्त इतनी मज़ेदार खुशबू आ रही है कि जब आप इसको बनाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये बहुत मज़े की रेसिपी बनती है। आलू चिकन शोरबे की ये परफेक्ट रेसिपी है, आप ज़रूर बनाइएगा, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। तो जनाब इसी के साथ इसको हमने अच्छे से भून लेना है। ये देखें इसकी भुनाई हो चुकी है और ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, मेन काम, जितनी ग्रेवी आपने लगानी है थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया ताकि अच्छी से खुशबू आए। और जनाब देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा ऑयल सेपरेट हो चुका है। और बस यहाँ पर हमने पानी डालना है और इतना पानी डालना है जितना ग्रेवी आपको चाहिए। और इस बात का ख्याल रखना है कि पानी आप हमेशा यहाँ पर स्टेज पर जब डालें शोरबे के लिए तो पानी आपका गर्म होना चाहिए ताकि आपका जो प्रोसेस कुकिंग का जो प्रोसेस है वो ख़त्म ना हो बीच में। वो फिर जब हम ठंडा पानी डालते हैं या नॉर्मल पानी डालते हैं तो क्या होता है कि कुकिंग का प्रोसेस रुक जाता है। ठीक है, यहाँ पर मैंने गर्म पानी डाला है। तो गर्म पानी डालकर हमने यहाँ पे फिर से हरा धनिया डालना है। ग्रेवी जितनी चाहिए आप लगा लें। 5 से 6 हरी मिर्च डाल देंगे ताकि बहुत अच्छी सी खुशबू आए इसकी। कवर कर देंगे, कवर करके हम इसको 4 से 5 मिनट के लिए ग्रेवी को इस चिकन के साथ पका लेंगे। तो जनाब बहुत ही ज़बरदस्त हमें चिकन आलू शोरबा तैयार है। आई होप आपको आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। बहुत मज़ेदार, बहुत ही यूनिक तरीके से और बहुत आसान, बहुत ही ज़्यादा आसान। जो लोग बिगनर्स हैं उनके लिए तो ये बेस्ट रेसिपी है ना, वो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अच्छा जनाब, मैंने इसको सर्व किया था वाइट पुलाव के साथ। तो वाइट पुलाव की रेसिपी इंशाल्लाह आपके साथ जल्द शेयर करूँगी। तो इसको मैंने वाइट पुलाव के साथ, ये बहुत मज़े के लगते हैं। आप इसको रोटियों के साथ खाएं, ये रोटियों के साथ भी बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। इसको सर्व कर लेंगे। तो जनाब यहाँ पर मैंने एक प्लेट में राइस निकाली हैं और साथ ही हमारे चिकन आलू शोरबा जो है वो भी रेडी हो चुका है। तो इसको हम इसके साथ सर्व कर लेंगे। तो कैसी लग रही है हमारी ये रेसिपी? मज़ेदार से हमारे चिकन आलू शोरबा रेडी हो चुके हैं, बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो जनाब आई होप आपको आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपने जो है वो इज़हार कीजिएगा कि किस तरह से आपको रेसिपी अच्छी लगी। और आप ये भी मुझे बताएंगे कि आप जो है वो किस के साथ ये खाना पसंद करते हैं। इसी के साथ मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई रेसिपी।